अस्सलाम वालेकुम। इतनी आवाज़ है, बाप रे, दिमाग में एकदम तकलीफ होना शुरू हो जाती है। हाँ, किसी को पता है जब हम जो आवाज़ सुनना नहीं चाहते वो हमें बिल्कुल पसंद नहीं होती है। जैसे ये पीपी की आवाज़, ये तो फिर भी कम है। सोचो जिनके फ्लैट रोड के ऊपर होते हैं, मेन रोड साइड होते हैं, और हॉर्न की आवाज़ अगर अचानक आपको ज़ोर से आने लगे तो आपकी नींद खुल सकती है। और भी अगर करीब आपका फ्लैट है बड़े हाईवे की तरफ, तो पता है आपको बड़े बड़े कंटेनर की आवाज़ कितनी खतरनाक होती है, उससे भी आप परेशान हो जाते हैं। तो घबराइए मत, उसका इलाज मैं आपके लिए लेके आया। देखिए ऐसे आवाज़ बिल्कुल कम, आपका विंडो बस हमें दे दीजिए। इसके बाद आप इत्मीनान से अपने घर में रह सकते हो। पॉल्यूशन से भी आपको सेफ्टी मिलेगी, नॉइज़ से भी सेफ्टी मिलेगी आपको, और भी अच्छे फीचर है। तो मिलते हैं विजिट पर आपके साथ, आपके घर में। हमें बुलाइए, नॉइज़ बताइए, 50-60% माइनस। थैंक यू।